हेलो गाइस, दिस इज सैन एंड वेलकम टू मोटो ट्रिप। तो कैसी है अपनी मोटो फैमिली? आई होप आप लोग सब बढ़िया होंगे, क्योंकि कोरोना का जो सीज़न है यार, मैं सब लोगों को सजेस्ट करूंगा कि मास्क पहनते रहिए, सैनिटाइज हाथ को करते रहिए एंड जितना ज़रूरत है उतना ही बाहर निकलिए। तो बात करते हैं आज की टॉपिक की तरफ। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो रॉयल एनफील्ड लवर्स के लिए बहुत ही एक बढ़िया आपका क्या न्यूज़ हो सकता है, क्योंकि रॉयल एनफील्ड ऐसा कंपनी है जो बहुत पहले से 1901 से ये बिल्डअप हुआ है एंड तब से ये लोग कुछ बुलेट करते जा रहे हैं। कुछ अभी जो एडवांस टेक्नोलॉजी आया तो उनका हिसाब से इन लोगों को मॉडल मुझे थोड़ा ओल्ड ज़माने का लगता है। ठीक है, सिर्फ मीटियोर 350 खुद जब आया तो मीटियोर 350 थोड़ा पॉपुलर भी है, तो यही मॉडल मुझे अच्छा लगता है। फिर बाकी सब बुलेट तो पहले सेगमेंट की तरफ ही है, लेकिन रॉयल एनफील्ड ने फाइनली कुछ सोच लिया है हम लोगों के लिए, हम लोगों को राइडर के लिए, कि ये लोग एक क्रूजर सेगमेंट का बाइक लाने वाला है 350 सेगमेंट में। एंड ये लोग एक शॉटगन नाम का बाइक लाने वाला है जो GT 650 के बाद एक आग यानी धांसू बाइक होने वाला है। तो रॉयल एनफील्ड लवर दिल थाम के बैठिए, ये वीडियो में मैं उन दोनों बाइक के बारे में डिटेल्स में बताने वाला हूँ। एंड अगर चैनल में आप लोग नए हो तो प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब करिए मत चैनल। एंड वीडियो अगर पसंद आता होगा तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन मैं चाहता हूँ कि हर रॉयल एनफील्ड लवर्स के पास पहुँच जाए। तो ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप आपको फ्रेंड्स को फॉरवर्ड कर दीजिए। एंड बात करते हैं इसकी टॉपिक की तरफ। तो टॉपिक के आने के पहले मैं रॉयल एनफील्ड ब्रांडिंग के थोड़ा बात कर लेता हूँ। रॉयल एनफील्ड ऐसी ब्रांड है जो 1901 में बिल्डअप हुई थी। एंड रॉयल एनफील्ड बुलेट इज़ द लॉन्गेस्ट लिव्ड मोटरसाइकिल डिज़ाइन इन हिस्ट्री। येस गाइस, रॉयल एनफील्ड एक ऐसी ब्रांडिंग है, ऐसी कंपनी है जो बहुत से मतलब हमारे जो देश का इंडिपेंडेंस के पहले से ये बिल्डअप हो चुका है। एंड ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर एंड सेकेंड वर्ल्ड वॉर में इनका मोटरसाइकिल ब्रिटिश डिपार्टमेंट के लिए काम कर चुका हो। तो सोच ही सकते हैं रॉयल एनफील्ड कितना धांसू है। एंड 2080 के में बात किया जाए तो इसका प्रोडक्शन टोटल हुआ है 8,46,000 सिर्फ इंडिया में। सोच सकते हैं तो गाइस, इंडियन टू व्हीलर मार्केट में रॉयल एनफील्ड कितना चाहने वाले हैं। तो आज बात करते हैं हमारे जो बाइक की तरफ। पहला जो बाइक होने वाला है वो होने वाला है रॉयल एनफील्ड की क्रूजर सेगमेंट का, जो होने वाला है रॉयल एनफील्ड मीटियोर 350 एडवेंचर। बात करते हैं इसकी इंजन की। तो इसमें आपको सेम इंजन मिलेगा जो मीटियोर में मिलता है, वही सिंगल सिलेंडर 4 स्ट्रोक एयर एंड ऑयल कूल्ड 349cc इंजन आपको मिलेगा, जो प्रोड्यूस करता है मैक्सिमम पावर 20.4 FPS। एंड जो आपका मैक्सिमम टॉर्क होने वाला है वो होने वाला है 27 न्यूटन मीटर एट 4000 RPM। ब्रेकिंग सिस्टम की बात किया जाए तो डुअल चैनल के ABS आपको देखने को मिल सकता है। 15 लीटर का एक टैंक आपको दिया जाएगा। बात करते हैं इसकी गियर बॉक्स की, तो 5 स्पीड गियर बॉक्स इसमें मिलता है। बात करते हैं इसकी टायर सेक्शन की, तो फ्रंट में आपको 100/90 का टायर सेक्शन देखने को मिलेगा। रेयर टायर आपको मिलेगा 140/70। दोनों ही टायर आपको एलॉय व्हील्स के साथ एंड ट्यूबलेस तो ज़रूर मिलेगा। बात करते हैं इसकी कंसोल की, तो इसमें डिजिटल प्लस एनालॉग दोनों ही कंसोल आपको कॉम्बिनेशन में देखने को मिलेगा, जो मुझे बहुत बढ़िया लगा। एंड बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की, तो 210 से 230 एक शोरूम कोलकाता प्राइस इसको आपको देखने को मिल सकता है। बाइक जो होने वाला है वो होने वाला है द रॉयल एनफील्ड शॉटगन। येस गाइस, द रॉयल एनफील्ड शॉटगन इज़ द अपकमिंग बाइक जो 649cc में होने वाला है। इसमें आपको इंजन मिलेगा वही कॉन्टिनेंटल एंड GT वाला, जो होने वाला है 649cc का ट्विन सिलेंडर इंजन, जो प्रोड्यूस करता है मैक्सिमम पावर 47 PS। एंड मैक्सिमम टॉर्क की बात किया जाए तो 52 न्यूटन मीटर का टॉर्क इसमें देखने को मिल सकता है। इसका सामने एक बड़ा सा हेडलैम्प आपको देखने को मिलता है जो राउंड शेप में आता है। एंड इसका जो टेल लाइट है वो भी आपको राउंड शेप में देखने को मिल सकता है। इसका वाइडर हैंडल बार होने वाला है। यानी इसके टायर सेक्शन की बात किया जाए तो फ्रंट में 19 इंच का टायर मिलता है एंड रियर में 17 इंच का टायर आपको देखने को मिलेगा। तो यही थी आज की वीडियो। होपफुली आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो की तरफ, तब तक के लिए गुड बाय।